बिहार में मौसम ने अचानक से करवट ली है। राज्य के कई जिलों में ओलावृष्टि और बिजली गिरने की भविष्यवाणी की गई है। पटना के मौसम विज्ञान केंद्र ने आज बिहार के 26 जिलों में ऑरेंज अलर्ट जारी किया है। वहीं 12 जिलों में हल्की बारिश को लेकर भी अलर्ट जारी किया गया है। मौसम में आए अचानक बदलाव से प्रदेश के अधिकतम तापमान में भी 3 से 4 डिग्री सेल्सियस तक की गिरावट दर्ज की गई है। राजधानी पटना में शनिवार को अचानक मौसम बदल सकता है। शाम में हल्की बारिश हो सकती है। वहीं शुक्रवार को शिवहर में ओलावृष्टि से कश्मीर जैसा नजारा देखने को मिला।